हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं नीतीश कुमार स्वागत करता हूं फिर से अपने चैनल मैन मैटेक हिंदी में लेकर आ गए आपके लिए फिर से अनबॉक्सिंग। इस पर जो अनबॉक्सिंग होने वाली है एक बहुत बढ़िया डाटा केबल की होने वाली है। इस डाटा केबल की खासियत ये है कि आपके पास चाहे V8 का जैक का फ़ोन हो या टाइप सी जैक का फ़ोन है, एक ही डाटा केबल से दोनों का काम हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे फोटो दे रखा है उस टाइप से इसमें कनेक्टिंग ज्वाइंट होती है और ये अस कंपनी का आएगा, लिखा हुआ जैसे कि USS क्वालिटी विद द परफेक्शन। सिंक्राइज एंड चार्ज दोनों है, स्मार्टफोन के लिए है। ये DC 0.4 मॉडल नंबर है इसका। माइक्रो USB एंड टाइप सी केबल होने वाला है। ये 3 एम्पेयर का है। सिंक्रोनाइज एंड चार्ज है, टेंगल फ्री है। 1 मीटर की प्रॉपर इसकी लेंथ होने वाली है। और बाकी चीज़ों की बात की जाए तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है सिंक्रोनाइज एंड चार्ज एंड केबल स्मार्टफोन अस ब्रांड का होने वाला है। चार्जिंग केबल है। फीचर एंड स्पेसिफिकेशन देखा है, स्मार्ट एलिगेंट डिजाइन, ऑफर फास्ट चार्जिंग, डाटा ट्रांसफ़र, हाई क्वालिटी PVC 5 पिन कनेक्टर, राउटर डिजाइन। बाकी लेंथ 1 मीटर की है और ग्रॉस वेट 20 ग्राम अप्रोक्स में दिखा रहा है। मार्केटिंग बाय जो भी है, रेट इसका जो है प्राइस जो यहाँ पे दे रखा है 499 रुपये का, इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस प्राइस यहाँ पे है। बाकी ये सबसे अच्छी बात है, वोकल फॉर लोकल, यानी कि मेड इन इंडिया होने वाला है अपना प्रोडक्ट। ये सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे मेन बात है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं अपनी डाटा केबल किस स्टेप से होने वाली है। ये हमारे मिल जाती है, ब्लैक कलर की है, इस टाइप से पैकिंग में है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं किस टाइप से होने वाली है। ये जो हमारी है इस टाइप से है। यहाँ पे अगर बात की जाए तो इसमें पॉलीमर PVC यूज हुआ है, PVC है यहाँ पे, PVC का यूज है, सिंथेटिक PVC है। और यहाँ पे देख सकते हैं हार्ड है थोड़ा सा, इतना नरम नहीं है, ये बिल्कुल हार्ड है जैसे MI के आते हैं ना डाटा केबल, सेम उसी तरह से है। जो मेन इसकी डाटा केबल तो बहुत सारे होते, बट जो इसकी खासियत है वो ये है कि जॉइंट है। आप इसे चाहें तो निकाल सकते हैं, एक दूसरे से अलग करना चाहें तो वो भी ये कर देगी, आराम से हो जाएगी एक साथ, ठीक है। उसके बाद अगर जैसे कि आपने टाइप सी फ़ोन है तो आप इसे कनेक्ट करना चाहते तो इजीली इसमें कनेक्ट हो जाएगी। तो ये कुछ यूनिक सी डाटा केबल है, एक साथ 2 in 1 काम करती है। मार्केट में 3 in 1 भी है, ये 2 in 1 है। तो बहुत सारी डाटा केबल आ रही है क्योंकि आईफोन के लिए भी लोगों को चाहिए होता है, तो उसके लिहाज से भी डाटा केबल होती है मार्केट में। फ़िलहाल तो अभी जो USB चल रही है वो अपनी ये वाली टाइप सी बहुत ज़्यादा चल रही है, इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा हाई है। देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ USS ब्रांडिंग हो ही चुकी है। और जैक क्वालिटी की बात की जाए तो जैक क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी यूनिक सा मेरे को डिज़ाइन लगा। मुझे ये डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया और मुझे देखने में बहुत अच्छा अमेजिंग लगा। जिसका भी डिज़ाइन का ये दिमाग हो बहुत बढ़िया है, क्वालिटी वाइज भी ये डाटा केबल अच्छी है और डिज़ाइन वाइज भी अच्छी है। क्या होता था, कनेक्टर आते थे छोटे छोटे, कैरी करने पड़ते हैं, बट इसमें कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं, एक साथ ये रख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी भी काफ़ी अमेजिंग है। तो अगर यहाँ पे चार्जिंग की बात की जाए तो चार्जिंग काफ़ी बढ़िया फास्ट है, 3 एम्पेयर का चार्जिंग है, तो काफ़ी फास्ट होने वाला है, एकदम बढ़िया चार्जिंग होती है। डाटा ट्रांसफ़र भी बहुत स्पीड में होती है। ये दोनों काम बहुत प्यारे इसमें होते हैं। कोई सा भी फ़ोन हो आप इससे चार्जिंग कर सकते हैं, आईफोन छोड़ के, क्योंकि लाइटनिंग केबल नहीं है ये। टाइप सी V8 का कोई भी फ़ोन हो उसे आप चार्ज कर सकते हैं, बहुत बढ़िया और फास्ट चार्जिंग के साथ चार्ज होगा। तो ये छोटी सी अनबॉक्सिंग थी। अगर आपको पसंद है ये वीडियो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों। फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों, और साथ के साथ बेल आइकन हिट कर दीजिए, क्योंकि जो भी इस पर नई वीडियो आए उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बेल आइकन हिट करने के साथ साथ वीडियो जो भी होती है इस चैनल पर सबको देखिए, सबको शेयर करिए, अपना प्यार बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।